हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है कुलदीप ब्लॉग्स में। आज मौसम बहुत ही सुहाना है और बारिश होने वाली है, जो कि किसानों को बहुत ही महंगा पड़ने वाला है। इस तरह का नज़ारा है, देखिए बहुत ज़्यादा बादल है, अंधेरा अंधेरा सा झुक गया पूरी तरफ और बारिश होने की पूर्ण संभावनाएं हैं।